अरे बनता हो गया, सवेरे हो गई। क्या सवेरे हो गई है? चलो उठना तो पड़ेगा। अरे यार दादाजी आए हैं, पूछता हूँ मम्मी पापा कहाँ हैं। दादाजी मम्मी पापा कहाँ हैं? तेरी पीटीएम में गए हैं पागल। अच्छा क्या दादाजी, देखा? आज जब मैं सूसू करने गया ना, तब मैंने पता है क्या देखा? मैंने देखा कि जैसे ही मैंने बाथरूम का दरवाजा खोला, तब अचानक से लाइट जल गई और बाथरूम में से ना ठंडी ठंडी हवाएं आने लगी। तू फिर से फ्रिज में सूसू कराया पागल। अभी तेरे को बताता हूँ, रुक। क्या वो फ्रिज था? अभी तेरे को बताता हूँ। आगे से ऐसे करो ना, तो एक डंडा मारूंगा, पैर टूट जाएगा। तो देखा आप सबने, मैं इतनी जल्दी उठा रही हूँ, कोई फायदा नहीं हुआ, कमर ऊपर चली उड़ती।